हेलो एंड वेलकम। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ, ये देखिए नया एक पॉकेट नाइफ। इसका मॉडल नंबर देखिए 2039। ये देखिए बहुत ही सुंदर नाइफ है, ये बहुत ही अच्छा है ये चाकू। ये देख सकते हैं आप, इसका क्लिप है, ये क्लिप भी बहुत ही लूज है, अच्छे तरीके से आपके पॉकेट में फिट आ जाएगा। ये देखिए कैमरा थोड़ा फोकस नहीं कर रहा है, देखिए सुंदर सा है, खोल के दिखाता हूँ आपको। ये देखिए ये नाइफ बहुत ही सुंदर है, ये नाइफ इसका शेप मुझे बहुत ही अच्छा लगा। यह मैंने इसको 60 रुपये में ख़रीदा था मार्केट से। ये देखिए बहुत ही सुंदर नाइफ है ये देखिए ये जो एंगल है, कर्व एंगल है, इसे आसानी से आप काट सकते हैं। कुछ भी चीज़, रस्सी हो गया, कोई भी फल हो गया या सब्जी, आप इसमें काट सकते हैं, अच्छे तरीके से काट सकते हैं। इसमें धार भी बहुत ही अच्छा है। ये देखिए 60 रुपये में ये नाइफ बहुत ही अच्छा है। इधर देखिए स्क्रू में इसको टाइट किया गया है, इधर 3 स्क्रू लगा हुआ है, इधर पीछे देखिए 2 स्क्रू लगा हुआ है। बहुत ही अच्छा है और बहुत ही स्ट्रॉन्ग है ये नाइफ, बहुत ही स्ट्रॉन्ग नाइफ है ये। इसमें शार्पनेस टेस्ट करके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए अच्छे तरीके से पेपर को काट देगा। ये देखिए कितना अच्छे तरीके से पेपर को काटता है। देखिए कितना अच्छे तरीके से पेपर को काटता है। इसमें बहुत ज़्यादा धार है। देखिए अच्छे तरीके से पेपर को काट रहा है, अच्छा खासा पेपर को काट रहा है ये जो नाइफ है बहुत ही अच्छा नाइफ है, आप इसको ख़रीद सकते हैं। देखिए ये आप ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगा, लेकिन ये मार्केट में थोड़ा सस्ता मिलेगा आपको, इसलिए मार्केट में आप इसको ख़रीद लीजिए मार्केट से। ये अच्छा खासा नाइफ है, बहुत ही सुंदर है ये नाइफ। थैंक यू। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल।